दोस्तों यदि आपके मोबाइल के स्पीकर में आवाज कम देता है तो केवल 2 सेटिंग कर लो, आपके मोबाइल का आवाज जो है ना 200 गुना बढ़ जाएगा। आपके कानों पे यकीन नहीं होगा दोस्तों, बिना किसी एप्लीकेशन के आप अपने मोबाइल के साउंड को बढ़ा सकते हो। सबसे पहले क्या करना है, मोबाइल के सेटिंग को ओपन करना है। ऊपर में ही आपको दिखेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, उस पर क्लिक करेंगे ना, नीचे दिखेगा साउंड क्वालिटी इफेक्ट, उस पर क्लिक करेंगे ना तो ऊपर में आपको डॉल्बी दिखेगा, उस पर क्लिक करके ये म्यूजिक पे होगा, इसको क्या करना है, ऑटो पे कर देना है। ठीक है, ऑटो पे करने के बाद उसके बाद नीचे आपको दिखेगा एडप्ट साउंड, ठीक है, उस पे क्लिक करेंगे ना तो बूस्टर ऑफ होगा। इसको क्या करना है, 60 ईयर ओल्ड पे कर देना है। उसके बाद देखना दोस्तों, गाना सुनोगे ना आपके कानों पे यकीन नहीं होगा, इतना ज्यादा आपके मोबाइल का साउंड बढ़ जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर फॉलो जरूर कीजिएगा दोस्तों। बाय।